तो गाइस अब हम खेलने वाले हैं नो टॉकिंग चैलेंज, ठीक है। तो जिसमें मैं हूँ, मैं तो पार्टिसिपेट रही और बाकी एक बिट्टू और संस्कार और ये बैठा हुआ है। तो हमारा चैलेंज होने वाला है नो टॉकिंग चैलेंज। बोल रहे ना, और उसके जो वो है तो यार जल्दी पूरा अभी नहीं बोलना है, ठीक है ना, बोलना है कि स्टार्ट नहीं करना, ठीक है। तो आज इस गेम के रूल ये है कि एक भी शब्द हमें किसी को भी नहीं बोलना है। तो अगर किसी ने भी एक भी शब्द बोला वो इस चैलेंज से हार जाएगा, उसे एक पनिशमेंट मिलेगी, उसे खानी पड़ेगी ये हरी मिर्च, गेम से भाग जाएगा। और जो भी एंड तक रुका रहेगा बिना बोले उसे मिलेंगे पूरे 100 रुपए। तो क्या ये गेम खेलने के लिए तुम तैयार हो? तुम तैयार हो गेम के लिए? पहले ये बताओ। सिर्फ हमें इशारों में बात करनी है। आर यू रेडी फॉर दिस गाइस? नो टॉकिंग चैलेंज स्टार्ट। तो चलिए स्टार्ट करते साले गेम को। नो टॉकिंग चैलेंज 1 और इशारा में बात करनी है, ठीक है। जो भी बोलना लिख सकते हैं या फिर हम इशारा में बात कर सकते हैं, ठीक है। जो भी तुम्हें मंगाना है खाना है सिर्फ और सिर्फ ऐसे ही बोलना है। आइए ऐसी हाथ से बोल सकते हैं, हाथ से हिला हिला के जो भी बोलना है। तो शुरू करें 1 2 3 स्टार्ट। Ansi bam digi bam bam ba बोल दिया मैं तो तेरी मैं तो बोल दिया। अरे मेरी चुम्मा मोटी वाली है। ओए दुआ कर थोड़ी खाओ थोड़ी पूरी थोड़ी आने चैलेंज अब और भी इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि अब इसमें हम लेवल बढ़ाने वाले हैं। और अब हम जो भी हंसेगा वो मिर्ची खाएगा, और जो हंसाएगा वो ये बैठा जो कि बाहर निकल चुका है मैच से, ठीक है। और एक चैलेंज और है, तुम्हें गोंगो पे गाना भी गाना है और बहुत कुछ भी है, वो मैं लेवल के हिसाब से बताता रहूँगा, ठीक है। डांस भी करना है, ठीक है। तो शुरू करें। और संस्कार बैठा है कॉमेडियन और हंसाएगा, और जिसने भी हंसा पता है ना क्या होगा उसके साथ। तो फिर शुरू करें। इसमें लेवल बढ़ते जाएंगे आपकी बात, ठीक है। सो कुछ लेवल बढ़ती जाएगी तभी तो इंटरेस्टिंग होगा, मजेदार आएगा। तो शुरू करें 1 2 3 स्टार्ट। Wah, kamu tuh ada sih tapi ya. Gimana sih? Wah. Wah.
अबे नहीं, अब तो नया इंटरेस्टिंग होएगा ना, एक नई चोट और एक नया एलिमेंट छोड़ने के बाद एक नया बिट्टू भी गेम से आउट हो चुका है, बचे हैं और सिर्फ बचे हैं करण, मैं और किट्टू। 2 मेंबर आउट हो चुके हैं गाइस। अब बिट्टू और संस्कार दोनों गेम से बाहर हो चुके हैं और बचे हैं करण, मैं और किट्टू। तो अब इस गेम की लेवल जो है बढ़ने वाली है, अब पहुँचने वाली तीसरी पे। और अब जो है ये दोनों हमें हंसाएंगे, हम तीनों को, एक ये दोनों बैठे और मुझे, जो भी हम में से हंसा उसको खानी पड़ेगी भाई पूरी 3 मिर्ची जो रखी हुई है उस कटोरिया में, ठीक है? जो हंसा वो फंसा। हाँ, तो लेवल ऐसे बढ़ते जाएंगे और जो जीतेगा वो बताइए क्या होगा, और जो हारेगा वो बताइए क्या होने वाला है। तो आर यू रेडी फॉर गाइस दिस लेवल 3 चैलेंज? अभी तो अपना मुंह मीठा कर लो जितना करना है, बाद में फिर मिर्ची खानी पड़ेगी तुम्हें, है? मिर्ची तीखी लगेगी। तो शुरू करें, ये दोनों हमें हंसाएंगे, इनको कोशिश करनी है हमें हंसाने की। जिसने भी हंसा या कुछ भी करा, एक शब्द भी बोला, वो हो जाएगा आउट और 3 मिर्ची उसे खानी पड़ेगी। मेरी तरफ क्यों देख रहे हो टच यार? नहीं करना, टच क्या करना, भाई ऐसे होगा, टच करेंगे ऐसे तो कुछ भी टच मत करिए वैसे। अबे भाई ये दोनों में कोशिश करेंगे पूरी जो भी हारे को पता ही क्या होगा। तो शुरू करते हैं, 1 2 3 स्टार्ट। कौन सा गाँव? लुंगी डांस आजा रे, लुंगी डांस नहीं ना ले आजा मत मिला। क्या नाम है उसका? चलो मैं बोलना ही चाह रहा, कार्टून सिंह कार्टून। इसलिए हम कुंदन को बैठे हैं। बस सीन तो देखो, क्या सीन है। ये चीटिंग है भैया, आप खोल के बैठिए। चीटिंग है, चीटिंग है। अब ये खाएगी 3 मिर्ची, चीटिंग है। अभी तो पार्टी शुरू हुई है। बम टिकी बम। अच्छा अरे भाई अगर इसके दादा आगे नहीं करते। मगर मान जा बेबी तू। यार तेरे से हट हट कहाँ बैठा मैं बाहर नहीं गई है सुरंग हाला दिवे बातें जाओ ना स्माइल स्माइल स्माइल। जब सुनता तोड़ दिया तो स्माइल तेरे मुंह पे। अभी आया करूँगा ना। ओए भाग भाग यार से। अब देखो आप कैसे नहीं बोलेंगे आगे। वो अबे चलो मैं नहीं चल। अबे एल पेन चुबारा, अगला बंदा खींच रहा है साला पेट में घुसा। चल मैं नहीं खेलता के लिए भाई, मना करी थी पहले। हार गया, ओ तू भी हार गया। वो तो लेवल बढ़ गया तो इसलिए करा मैंने। बस इसका कुछ कोई कर ही नहीं रहा, आराम से बैठा पड़ा है सारे मेरे पे खास बचा रहे हैं। इसकी तो कहीं मैं खो दिया था। हां बस चलिए भाई, ये बच्चे का है, मैं कोई कुछ कैसा कर देगा भाई चीटिंग है तो मिर्ची कहाँ है, मिर्ची मिर्ची यार इसका हो भाई दिया था। चीटिंग है। देख और किट्टू आउट हो चुकी थी पहले, सही बताऊं तो 3 मिर्ची है। ए भाई इतना लंबा तोड़ने किसता यार भाई, गलत बात है भाई। हल्की सी खा ले, हल्की सी खा ले, हल्की सी। भाई चैलेंज के नाते तो खानी पड़ेगी, चैलेंज के नाते तो खानी पड़ेगी भाई। भाई पहले आप अपने पिछले ही जाके देखो कि मैंने क्या बोला था भाई, किसी को टच नहीं करना। भाई इन्होंने टच करा हर जगह। और भाई इंसान की जब यूं यूं करेगा तो इंसान बोलेगा ही, क्यों नहीं बोलने लगा? बोला ही तो नहीं था। अबे तो ये कुछ भी करेंगे इसका मतलब बोलेंगे नहीं। अगर ये गुदगुदी करेंगे तो हद से ज्यादा नहीं कर सकते ना तो कुछ भी है। वीडियो देख, हद से ज्यादा क्या करा इन्होंने? बताओ भाई, तो इन्होंने हद से ज्यादा क्या करा था? तेरे हाथ पकड़ा, हिलाया। अरे वीडियो देखो, वेट लेट्स स्टार्ट अगेन। क्लिप देखो। नो नो फेल हो जा, फेल। ये भाई, हो क्लिप चुका है, फेल। क्लिप करेंगे। फेल तो गाइस देख लेना, कमेंट में बता देंगे क्या प्लीज वन क्या करा। चांस, प्लीज वन चांस। नो भाई क्लिप चेक करते हैं, क्लिप चेक कर दी। ये बताएंगे ना दोनों, तुम दोनों क्या क्या करा भाई इसके चल साथ। साले खेल चल रहे बाहर चल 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 मैंने बस बहुत 2 बार करा मोटा पेन मोटा को। ज्यादा बनना चल। हमेशा बदलाव जाना है। चलो देर
डोगरा में मेट वाले देख रहे हो ना, बड़ी डोगरा का स्कूल है, साले घुस के मारना भाई। गाइस ये दोनों भाई देखो फेल हो चुके हैं। ये भी पहले हर गई थी, मैंने वीडियो देख लिया है और इसने बोल भी दिया है सर ने, और ये मिर्ची नहीं खा रहे, कोई बात नहीं, इनको प्राइज भी नहीं मिलने वाला क्योंकि प्राइज भाई मेरे को मिले, मैं जीत चुका हूँ, ठीक है। और अब मैं नेक्स्ट गेम कौन सा खेलना है आप कमेंट में बता देना, और मिलते हैं एक और नए चैलेंज वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।